इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि डोलो कोल्ड डीएस सस्पेंशन सिरप कौन सी समस्या होने पर इस्तेमाल किया जाता है और इसका कौन सा फ़ायदा होता है। तो डोलो कोल्ड डीएल ओरल सस्पेंशन कॉम्बिनेशन वाली एक दवा है जो प्रभावी रूप से जुकाम के लक्षणों जैसे बंद नाक, नाक बहना, आंखों से पानी निकलना, छींकें आना और जकड़न या कंजक्शन से राहत दिलाती है। यह गाढ़े बलगम को पतला करने में मदद करता है जिससे खांसी को दूर करना आसान हो जाता है। खांसी को ठीक करने में भी इसका प्रयोग किया जाता है। इससे हवा अंदर लेना और बाहर निकालना आसान हो जाता है। मतलब किसी की सांस भी भारी हो रही है, सांस फंस रही है, नाक बंद हो रही है, उसको भी ठीक करने में ये काफ़ी मदद